Morning my dear students, how are you all? I hope you are fine. Today will we start complete the following, यानी कि इसे हमें कंप्लीट करना है। जो हमारे ये वर्ड्स दिए गए हैं यानी कि लेटर दिए गए हैं उनको हमको यहाँ जोड़कर राइट करना, ऐड करना है। ओके, जैसे यस प्लस यू प्लस यन, तो ये हमारा अगर हम जोड़ेंगे हमारा हो जाएगा सन, यस यू एन सन। ओके, अब डी प्लस यू प्लस जी, तो यहाँ हम राइट करेंगे डग, डी यू जी डग। ये प्लस को हमको ऐड नहीं करना है। अब कट, सी यू टी कट, सी यू टी कट। ओके, अब उसके आगे ये आपको खुद से राइट करना है। ओके, इधर आपको खुद से राइट करना है। अब यहाँ हम बता रहे हैं मैच द पिक्चर्स टू द करेक्ट वर्ड, यानी कि हमको मैच करना है पिक्चर को और उसके करेक्ट वर्ड से, जो उसका वर्ड सही हो। जैसे कप, ये किस चीज़ की पिक्चर है? बस की। कप, बस, ये रग, कौन सा सही होगा हमारा? बस, तो इसको हमें बस से मैच कर देना है। ओके, अब इसमें देखते हैं रग, जग या बग, ये किस चीज़ की पिक्चर है? जग की है, तो जग को जग से मैच कर देते हैं। अब पप, कप या बन, तो ये क्या है? कप है, कप को मैच कर देंगे उसके वर्ड से। ओके, अब देखते हैं पप, कप या टब, तो ये हमारा टब है, टब को टब से मैच कर देते हैं। हट, कट, नट, तो ये क्या है? हट, हट मीन्स झोपड़ी होती है, तो ये इसको हम मैच कर देते हैं। फन, रन एंड गन, तो ये हमारा क्या है? गन, तो गन को हम मैच किए। ओके, अब देखते हैं राइट टू वर्ड्स ईच एंडिंग इन द गिवन साउंड, टेक हेल्प फ्रॉम द बॉक्स। ये हमारा बॉक्स दिया गया है, इसमें राइट किया गया है और इसकी मदद से हम यहाँ राइट करेंगे। ओके, जैसे यहाँ दिया गया है यू एन, तो यहाँ हम राइट करेंगे सन एंड गन। यहाँ राइट करेंगे रन, क्योंकि हेल्पिंग बॉक्स से हमको लेके करना है, तो आर यू एन रन, जी यू एन गन। ओके, अब यू जी का यानी कि जग, मग, एंड अब यू बी का टब, कप, और यू टी का हट, नट। ओके, पूरा आपको कंप्लीट करना है, इसको आपको खुद से करना है क्योंकि मैंने आपको यहाँ बता दिया है। ओके स्टूडेंट्स, कंप्लीट करके मेरे पास सेंड करें। थैंक यू, हैव अ गुड डे।